इससे ज़्यादा नहीं होंगे। बट अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तब इसकी जो प्राइस अभी आई प्रॉपर 25,000। सो है गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 25,000 के गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में। जी हाँ गाइज, मेरे पास बहुत सारे लोगों के डीएम आ रखे थे कि भाई एक 25,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड करो जिसके अंदर हम एक अच्छे से गेमिंग कर पाएँ, जिसके अंदर हम अच्छे से पबजी खेल पाएँ या फिर GTA 5 वगैरह अच्छे से खेल पाएँ। तो इसी के लिए मैंने वीडियो बनाया। यहाँ पर हम करने वाले हैं एक 25,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड। एंड आपको पहले से बता दूं मैं, ये एक वर्चुअल गेमिंग पीसी बिल्ड होने वाला है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि वर्चुअल गेमिंग पीसी बिल्ड मतलब कि आपको मैं सिर्फ कंपोनेंट बताने वाला हूँ जो कि कंपोनेंट बहुत अच्छे होने वाले हैं, तो आप वो पीसी बिल्ड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए यार फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस, बात करें प्रोसेसर के बारे में, तो प्रोसेसर इसका हमने यूज़ किया है राइजन की तरफ से आने वाला Ryzen 3 3200G। जी हाँ गाइस, ये जो प्रोसेसर आता है ये आपको रेडियन वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ आता है। एंड यहाँ पर इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं 4 कोर और 4 थ्रेड, यानी कि 4 कोर 4 थ्रेड आपको गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है। और ये स्मूथली आपको गेमिंग करवा देगा क्योंकि इसके अंदर आपको 4 कोर और 4 थ्रेड देखने को मिलते हैं। और ये जो 4 कोर 4 थ्रेड आते हैं ये ऐसे ही नहीं माने जाते हैं, यानी कि बहुत सारे CPU में आपको 6 कोर 8 कोर देखने को मिलते हैं, बट इसके अंदर आपको 4 कोर देखने को मिलते हैं। और ये जो 4 कोर आते हैं ये बहुत ही हैवी कोर होते हैं। इसके अंदर आपको अच्छी से गेमिंग करवा देगा ये। एंड इसके अंदर आपको 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस फ्रिक्वेंसी देखने को मिलती है, और आप इसको ओवरक्लॉक करके 3.9 गीगाहर्ट्ज तक आप बूस्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपको 6 MB की कैश देखने को मिलती है, बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है। एंड ये जो प्रोसेसर आता है ये आपका बहुत ही बढ़िया गेमिंग के हिसाब से माना जाता है। एंड हमारे बजट के हिसाब से भी बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है, यानी कि बजट के अंदर ही आने वाली है, तो इसलिए हमने इसके अंदर यूज़ किया हुआ है। बात करें हमारे मदरबोर्ड के बारे में, तो मदरबोर्ड इसके अंदर हमने यूज़ किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला A320M S2H मदरबोर्ड। जी हाँ गाइस, ये जो मदरबोर्ड आता है यहाँ पर आपको डुअल चैनल रैम सपोर्ट देखने को मिलता है, DDR4 के 2 स्लॉट देखने को मिलते हैं आपको इसके अंदर, और ये 32 GB तक की रैम को सपोर्ट कर लेता है। एंड इसके अंदर आपको AMD के काफ़ी हद तक सपोर्ट कर लेता है ये प्रोसेसर, तो इसलिए आप इसको फ्यूचर में भी अपग्रेड कर सकते हो। एंड इसलिए मैंने इसके अंदर बजट के अंदर रखा हुआ है। तो ये जो कंपोनेंट बता रहा हूँ मैं, इन सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो में आगे बढ़ने से मैं आपको बता दूँ कि ये सबकी जो प्राइस है वो आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ। तो इन सब की प्राइस आप वीडियो के एंड में देख लेना, बट वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ, तो वो है हमारी रैम। तो रैम इसके अंदर हमने यूज़ किया कॉर्सर की तरफ से आने वाली वेजिन्स 8 GB की रैम, जो कि आती है सिंगल स्टिक। एंड यहाँ पर आपको 3200 मेगाहर्ट्ज की ये रैम आती है, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ होने वाली है। एंड आप इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हो, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है, क्योंकि रैम आपको थोड़ी सी अच्छी लेनी चाहिए, यानी कि 3000 मेगाहर्ट्ज तक किसी भी आप ले सकते हो, या फिर 3200 मेगाहर्ट्ज की भी आप ले सकते हो। तो हमने इसके अंदर यूज़ किया 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम, जो कि बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है। और आपको कहीं पे भी लैग देखने को नहीं मिलेगा, जो कि ये बहुत ही स्मूथली काम करेगी, इसलिए हमने इसके अंदर यूज़ किया है ये 8 GB की सिंगल स्टिक रैम। और अगर आपको दूसरा मन है, यानी कि छोड़ कोई सी लेने का है, तो आप वो भी ले सकते हो कम बजट के अंदर। बट हमारा जो पीसी बिल्ड होने वाले हैं, हम इसके अंदर क्वालिटी के साथ कोई सा भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए हमने इसके अंदर ये यूज़ किया हुआ है। बाकी बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ, तो वो है हमारी हार्ड डिस्क। अब हार्ड डिस्क इसके अंदर हमने यूज़ किए WD की तरफ से आने वाली 500 GB की हार्ड डिस्क। और ये जो हार्ड डिस्क आती है ये 7200 RPM पर रन करती है, यानी कि यहाँ पर इसके अंदर आपको कोई सा लैग देखने को नहीं मिलेगा। एंड हमने कभी भी इसके अंदर क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, इसलिए हमने इसके अंदर WD की 500 GB की एक हार्ड डिस्क इंसर्ट कर दी है। और इसके बाद हम अगर यहाँ पर मैं आपको एक ऑप्शन भी देने वाला हूँ, यहाँ पर आप चाहे तो WD की एक 240 GB की SSD भी लगा सकते हो M.2, वो भी आपको इसी सेम प्राइस के अंदर देखने को मिलती है। अब आप इसके अंदर आपका कुछ ओपिनियन हो सकता है कि अगर आपको WD की SSD लगानी है या फिर हार्ड डिस्क लगानी है, तो अगर आपका बजट है, यानी अगर आपको स्पेस की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो आप एक हार्ड डिस्क लगा सकते हो। और आपको स्पेस की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, यानी कि कम स्पेस के अंदर भी आपका काम हो जाता है, तो आप इसके अंदर 240 GB के SSD भी लगा सकते हो। बट ये एक ऑप्शनल है, तो आपको जो मन चाहे वो आप कर सकते हो, दोनों में से दोनों ही लगा सकते हो, या तो फिर आप दोनों में से एक चीज़ भी लगा सकते हो। सो गाइस, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ, तो वो है हमारी पावर सप्लाई। अब पावर सप्लाई इसके अंदर हमने यूज़ की है एंटेक की तरफ से आने वाली 450 वाट की पावर सप्लाई। एंटेक इसका नाम है एंटेक VP450P, यानी कि यहाँ पर आपको 450 वाट की पावर सप्लाई देखने को मिलती है एंटेक की तरफ से आने वाली। और एंटेक की जो पावर सप्लाई होती है, मैं हमेशा अपने पीसी बिल्ड में यही बताता हूँ, क्योंकि एंटेक की जो पावर सप्लाई आती है वो बहुत ही बढ़िया चीज़ होती है और बजट के अंदर आती है। एंड इसके अलावा अगर आप दूसरा लोगे तो वो थोड़ी सी चीप आती है और क्वालिटी के साथ थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ हो जाएगा, इसलिए हम
क्वालिटी के साथ थोड़ा सा भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर इंटेक की पावर सप्लाई यूज़ की हुई है। अब बाकी बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ, तो वो है हमारा कैबिनेट। इसके अंदर हमने यूज़ किया चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला एक RGB कैबिनेट। यहाँ पर हमने एक RGB कैबिनेट यूज़ किया हुआ है, जिसके अंदर आपको एक RGB कैबिनेट देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको RGB स्ट्रिप देखने को मिलती है और साइड में आपको ग्लास देखने को मिलता है। तो बहुत ही बढ़िया चीज़ होने वाली है। और यहाँ पर आपको एक अच्छा सा एयर फ्लो भी देखने को मिलता है, यानी कि एयर फ्लो में भी बहुत बढ़िया काम करके दिया हुआ है चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से। यानी ये जो कैबिनेट आता है ये एक टावर PC है, यानी कि यहाँ पर आपको मिड टावर कैबिनेट देखने को मिलता है। तो बहुत ही बढ़िया काम हुआ है। और यहाँ पर ये जो प्राइस है इसकी वो बहुत ही कम है अभी फिलहाल में अमेजोन के ऊपर। सो गाइस बात करें इन सब की प्राइस की, तो प्राइस इसके अंदर मैं बताने वाला हूँ आपको। तो हमने इसके अंदर जो प्रोसेसर यूज़ किया था Ryzen 3200G, उसकी जो प्राइस है वो है अभी 10,000 रुपये अमेजोन के ऊपर। एंड अभी जो इसकी प्राइस है वो 10,000 रुपये। अगर इसके बाद अगर आप जब PC बिल्ड देख रहे होंगे महीने भर बाद या 2 महीने बाद, तो हो सकता है कि जो प्राइस है वो कम ज़्यादा हो जाए। बट अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, तब इसकी प्राइस है 10,000 रुपये। और इसके अंदर हमने यूज़ किया था एक रैम कोर्सर की तरफ से, तो उसकी जो प्राइस है अभी फिलहाल में वो है 4,000 रुपये। यानी कि कोर्सर की आपको 8GB की रैम 4,000 के अंदर देखने को मिलती है। और इसके अंदर हमने यूज़ किया था एक हार्ड डिस्क की जो प्राइस है अभी, हम WD की हार्ड डिस्क हमने यूज़ की थी 500GB की, उसकी जो प्राइस है अभी फिलहाल में 2,500 रुपये। और हमने अगर यहाँ पर आपको एक SSD का भी ऑप्शन दिया था, अगर आपको SSD लगानी है तो इसकी जो प्राइस है वो 3,000 रुपये। तो अगर आपका मन है SSD लगाने का तो आपको 500 रुपये ज़्यादा देने को पड़ेंगे। और बाकी मदरबोर्ड हमने इसके अंदर यूज़ किया था वाइट की तरफ से आने वाला A320M S2H मदरबोर्ड। इसकी जो प्राइस है अभी फिलहाल में अमेजोन के ऊपर 4,500 रुपये। और हमने जो इसके अंदर पावर सप्लाई यूज़ की थी एंटेक की तरफ से आने वाली, उसकी जो प्राइस है फिलहाल में अमेजोन के ऊपर 2,500 रुपये। एंड हमने जो कैबिनेट यूज़ किया था चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला RGB कैबिनेट, उसकी जो प्राइस है अभी फिलहाल में अमेजोन के ऊपर 2,100 रुपये। यानी कि इन सब की जो प्राइस आप मिलाओगे तो करीब बनेगी 25,000 रुपये। और 25,000 रुपये के अंदर भी बन सकती है जब आप ये वीडियो देख रहे हैं। और या फिर 25,000 से 26,000 भी हो सकते हैं, बाकी इससे ज़्यादा नहीं होंगे। बट अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तब इसकी जो प्राइस अभी आई प्रॉपर 25,400 रुपये, यानी कि थोड़े से ऊपर है बट 25,000 के करीब है। तो अगर आपका बजट 25,000 रुपये, तो इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ देखने को मिलती है। एंड ये जो PC हमने बिल्ड किया है इसके जैसा आपको PC कहीं नहीं देखने को मिलेगा। और ये जो प्रोसेसर आते हैं और ये जो मदरबोर्ड आता है, इसके अंदर आपको अच्छे से गेमिंग करवा देगा ये। और अगर आप अच्छे से इसके अंदर GTA 5 वगैरह PUBG वगैरह खेलना चाहते हो, तो आप इसके अंदर अच्छे से 1080p के अंदर या फिर 60 FPS पर आप खेल सकते हो आराम से हाई सेटिंग के ऊपर। तो ये थी गाइज हमारी वीडियो आज की। एंड अगर आपको वीडियो ज़रा से पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड हाँ, मैं मिलूंगा आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। एंड अगर आपको सबको परचेस करना है कुछ भी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप कुछ भी परचेस कर सकते हो। तो मैं मिलूंगा आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। सो कीप लर्निंग अस, कीप सपोर्टिंग अस एंड जय हिंद।